على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل الفرقان ليحق الحق ويبطل الباطل وليحيى من حي عن بينه ويهلك من هلك عن بينه. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى أزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. وقال تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: وإذا التبست عليكم الأمور تقطع الليل المظلم فعليكم بالقرآن فإنه ماحل مصدق وشافع مشفع، من جعله أمامه ساقه إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. اللہ اکبر. میرے بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ روزانہ نماز کی ہر رکعت میں مرد عورت سے، عالم جاہل سے، نیک غافل، پڑا ہوا ان پڑھ، اللہ تعالیٰ روزانہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر ہر بندے بندی سے ایک اعتراف کرواتا ہے کہ تم یہ مانو کہ مجھے زندگی گزارنے کا طریقہ نہیں آتا، تم یہ مانو کہ میں جاہل ہوں، تم یہ مانو کہ مجھے کچھ نہیں آتا. جب تک یہ تسلیم نہ ہو کہ مجھے کچھ نہیں آتا، کون سیکھنے کا ارادہ کرتا ہے؟ جب پہلے ہی ذہن میں یہ سمایا ہوا ہو کہ مجھے تو سب پتا ہے، حالانکہ کسی زمانے میں کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے سب پتا ہے، وہ صرف اللہ ہے جسے سب پتا ہے. کہ یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جو پیدا نہ ہوا ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس سے پہلے کوئی نہ ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس کے بعد کوئی نہ ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس کے اوپر کوئی نہ ہو، یہ دعویٰ وہ کر سکتا ہے جس سے چھپا ہوا کوئی نہ ہو، تو صرف ایک اکیلا اللہ ہے. اور اللہ اس کو یوں بیان کرتا ہے: سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم. ڈیفنس والے میری تسبیح پڑھیں نہ پڑھیں، کل کائنات تیرے اللہ کی تسبیح پڑھتی ہے.
کہ وہ عزت و حکمت والا ہے. کیسی عزت ہے, کیسی حکمت ہے, لہو ملک السماوات والارض, زمین آسمان کا اکیلا بادشاہ ہے, اتنی عزت والا ہے. کیسی حکمت ہے کہ اتنے بڑے نظام کو چلاتے ہوئے نہ تھکتا ہے نہ اونگتا ہے اور نہ کوئی غلط فیصلہ کرتا ہے. کام زیادہ بڑھ گیا اور کوے کے انڈے سے کتا نکل آیا اور اللہ سوری کرنے لگا, بھائی میرے بندو معاف کرنا, ذرا ٹینشن بڑھ گئی تھی, کام زیادہ ہو گیا تو پتہ نہیں چلا, تو وہ کنویں کوے کے انڈے سے کبوتر نکل آیا, کتا. ایسے میں مثال دے رہا ہوں. تو میرا رب بھول سے پاک ہے, غفلت سے پاک ہے. کتنا اندھیرا چھایا ہوا ہے. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, کا ایک ذرے کے برابر کوئی شے تیرے رب کی آنکھوں سے چھپی ہوئی نہیں ہے. مجھے تو پیچھے بیٹھے ہوئے نظر نہیں آ رہا. اور میرا رب کہتا ہے لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ, کیسی حکمتوں والا ہوں, کیسی عزت والا ہوں, اتنا بڑا ملک میری ملک ہے اور مجھے ساری مخلوق کا پتہ ہے. تم تو اپنے بندے نہیں گن سکتے, تیرے رب نے تو چیونٹیوں کو بھی گن رکھا ہے. تم تو اپنی چیزوں کا وزن نہیں کر سکتے, تیرے رب نے پہاڑوں کو تول کے رکھا ہے, سمندروں کے پانی کو تول کے رکھا ہے, اور دریاؤں کی موجوں کو ناپ کے رکھا ہے, اور بارش میں اترنے والے قطروں کو ناپ کے تول کے گن کے رکھا ہے, اور پوری دنیا میں ہر وقت کہیں نہ کہیں بارش ہو رہی ہے, ہو رہی 24 گھنٹے, 12 مہینے, پورا سال, 365 دن میں ایک دن ایسا نہیں جبکہ اس کائنات میں بارش نہ ہو رہی ہو. اور تیرا رب کہتا ہے یعلم عدد قطر الامطار, تیرے رب کو بارش کے قطروں کی تعداد کا بھی پتہ ہے. له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير, زمین آسمان کا بادشاہ ہے, زندگی موت کا مالک ہے, ہر چیز پر قادر ہے. هو الاول, میں ہوں اول جسے کسی نے پیدا نہیں کیا, میں اپنی ذات میں لا محدود, میں اپنی ذات میں ابتدا سے پاک, انتہا سے پاک, باقی سب کو میں نے بنایا, باقی سب کی ابتدا بھی ہے انتہا بھی ہے, کہیں سے شروع ہے کہیں پہ ختم ہے, کہیں سے کہانی شروع ہوتی ہے کہیں سے دی اینڈ ہے. ایک اللہ, ایک اللہ, ایک اللہ, جس کی نہ ابتدا ہے. هو الاول, کوئی ابتدا نہیں, والآخر, کوئی انتہا نہیں, والظاہر, کوئی اس سے بلند نہیں, والباطن, کوئی اس سے چھپا نہیں. تو جو چار صفتوں کا مالک ہو کہ اول بھی ہو, آخر بھی ہو, ظاہر بھی ہو, باطن بھی ہو, اب وہ یہ دعویٰ کرے کہ مجھے سب پتہ ہے تو خوبصورت لگتا ہے, سونا لگتا. میرے جیسا بے وقوف کہے میں نے بہت پڑھا ہے, مجھے سارا پتہ ہے, یہ دنیا کا بے وقوف ترین انسان ہے جو کہے ہمیں سب پتہ ہے. تو جب اللہ نے کہا هو الاول والآخر والظاہر والباطن, تو پھر کہا وہو بکل شیء علیم, میں پھر وہ اللہ ہوں جسے ہر شے کا پتہ ہے, کوئی شے چھپی ہوئی نہیں ہے. تو اللہ تعالی ہم سے ایک اعتراف کرواتا ہے کہ یہ مانو کہ میں کچھ نہیں جانتا, مجھے بتا مجھے کیا کرنا ہے. یہ نماز کی ہر رکعت میں آپ کا ذہن اس طرف نہیں جا رہا ہوگا کہ کون سی آیت ہے اور کون سی بات ہے جو اللہ اعتراف کروا رہا ہے کہ کہو مجھے نہیں آتا, مجھے نہیں آتا, صرف تیرے اللہ کو پتا ہے, لہذا اللہ سے کہو مجھے راہ دکھائے. ہر رکعت میں, پھر تھوڑی چند آیات اور ملا لوں تاکہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ قرآن سے بھی واضح ہو جائے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں www.dasquran.com واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا, تم کچھ نہیں جانتے تھے, جاہل. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہو کان ظلوما جہولا,
یہ پرلے درجے کا ظالم بھی ہے جاہل بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، یہ پرلے درجے کا جلد باز ہے، اور فرماتے ہیں وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا، یہ اعلیٰ درجے کا ناشکرا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانَ الْإِنسَانُ قَتُورًا، بہت بڑا بخیل ہے، چھوٹا موٹا نہیں، وہ بہت بڑا بخیل ہے، گن گن کے بڑا خوش ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا، بہت زیادہ لڑنے جھگڑنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں كَفُورٌ مُبِين، کھلم کھلا ناشکرا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں يَئُوسٌ قُنُوط، اے میں ذرا سا ٹیکا لگا دوں، ہلکا سا جھٹکا دے دوں تو سب سے زیادہ نا امید بھی ہوتا ہے اور میرے گلے بھی کرتا ہے، اور تھوڑا سا دروازہ کھول دوں، چار پیسے پکڑا دوں تو ایک دن ایک دم فرح فخور، تکبر میں بھی آتا ہے، اپنی اوقات بھی بھول جاتا ہے۔ یہ قرآن کا ایکس رے، قرآن کا ایکس رے۔ اب آؤ جو میں کہہ رہا ہوں، اللہ روزانہ ہم سے کہتا ہے، میرا زبان حال ہے، اس آیت کے اندر یہ سب کچھ موجود ہے، اس طرف ذہن نہیں جاتا، میرا بندہ میرا رب ہم سے روزانہ نماز میں کہتا ہے کہ تم کہو مجھے نہیں پتا کہاں جانا ہے، کیا منزل ہے، اور کیسے پہنچنا ہے، کیا راستہ ہے، لہذا یا اللہ اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے نہیں پتا راستہ کیا ہے، مجھے چلا بتا نہیں، چلا اور چلا نہیں، ہاتھ پکڑ کے پہنچا۔ قرآن میں یہ دو طرح ہے، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے بارے میں فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اے میرے حبیب آپ بھی سیدھے راستے کی رہنمائی فرماتے ہیں، وہاں لفظ ہے الہ، اور اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں ہم سے کہہ رہا کہو اہدنا الصراط المستقیم، الہ کے بغیر، الہ کے ساتھ اور الہ کے بغیر کیا فرق ہے؟ ایک نوجوان آ رہا ہے کہ جی میں نے عقیل ڈیڈی صاحب کے گھر جانا ہے، آج وہاں بیان ہے، کوئی مجھے راستہ بتا دو، تو کہے گا یہ کون سا خیابان ہے، وہ کہے گا حافظ خیابان ہے اور فلاں روڈ ہے اور فلاں مکان ہے اور ادھر ایک سگنل ہے، آگے آپ کو رش ملے گا گاڑیوں کا، تو سمجھنا کہ وہ بیان ہے، یہ ہے الہ، جی مجھے ذرا بتائیے، تو آپ کو یوں بتاتا ہے، یوں جائیں یوں جائیں یوں جائیں یوں جائیں، اس کو کہتے ہیں اہدنا الہ صراط مستقیم، الہ کہ وہ صرف آپ کو بتا دیتا ہے کہ جی آپ ادھر چلے جائیں ادھر چلے جائیں، تو میں قربان جاؤں، میرا رب کہتا ہے نہیں نہیں یہ نہ مجھ سے مانگو، اگر میں نے تمہیں یوں یوں کر کے بتایا تو تم ویسے ہی بھٹکے ہوئے ہو اور ہی بھٹک جاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یوں مانگو یا اللہ۔ اس کی دوسری مثال، چونکہ زندگی سفروں میں گزری تو کئی دفعہ تو کسی نے بتایا تو پتہ چل جاتا تھا دوسرے ملکوں میں کہ یوں جائیں یوں جائیں، کبھی ایسا ہوتا تھا نہیں پتہ چلتا تو ہم اس کی محنت کرتے آپ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں ہمیں ذرا وہاں تک پہنچا دیں، تو کوئی رحم دل بیٹھ جاتا تھا اور ہمیں وہ جا کے وہاں تک پہنچا دیتا تھا، کبھی کبھی کوئی معذرت بھی کر دیتا تھا۔ تو اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الی صراط مستقیم کا فرق بتا رہا ہوں، الی کا مطلب میں نے بتا دیا کہ صرف میں آپ کو راستہ بتا دوں، آپ مجھے راستہ بتا دیں، جب آپ مجھے راستہ بتا دیں میں کہتا ہوں بھائی صاحب مہربانی کرو مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ یہ کدھر کا آپ پتہ بتا رہے ہوں، آپ ایسا مہربانی کرو آپ میری گاڑی میں بیٹھ جاؤ اور مجھے وہاں تک پہنچا دو۔ وہ کہتا ہے اچھا جی ٹھیک ہے آپ، کہ میں ساتھ بیٹھتا ہوں، وہ اب گاڑی میں بیٹھتا ہے اور چلاتے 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 یہاں دروازے تک اتارتا ہے، میں کہتا ہوں عقیل صاحب کون ہے، تو وہ کہتا ہے جو سب سے موٹا ہوگا وہ عقیل صاحب ہوگا، ایسے ہی ایک لطیفہ لگا دیا، ویسے مسلمان کو موٹا نہیں ہونا چاہیے پتلا ہونا چاہیے، ایک مسلمان کا پیٹ صحابی کا بڑا باہر نکلا تھا تو آپ نے یوں انگلی اس کے پیٹ پر ماری، یوں کہ اگر یہ یہاں نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، لو کان ھذا فی غیر ھذا، یہ چربی یہاں نہ ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، کہ کئی آدمی ہیں جن کا پیٹ دائیں جاتا ہے وہ بائیں جاتے ہیں، وہ دائیں جاتے ہیں پیٹ بائیں جاتا ہے، وہ ہنستے ہیں تو منہ سے نہیں ہنستے پیٹ سے ہنستے ہیں، ایسے ان کا پیٹ ہنس رہا ہوتا ہے،
तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह कहता है मेरे बंदो मुझ से यूं कहो या अल्लाह सच्ची बात यह हमें कोई पता नहीं चलेगा, हमारा हाथ पकड़, हाथ पकड़ और चला हमें उस रास्ते पर जिससे हम भी सौखे चलें और लोगों को भी दुख ना पहुंचे और हम भी जन्नत तक पहुंच जाएं, दुनिया के दुखों से निकल जाएं और तेरी जन्नत तक पहुंच जाएं और तेरी रजा तक पहुंच जाएं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमारा हाथ पकड़, भाई अली इधर रुक बैठो, इधर हमारा हाथ पकड़ और हमें हाथ पकड़ के मंजिल तक पहुंचा। ये है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये सूरत फातिहा है, ये सूरत फातिहा है। मेरे नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला ने पूरी तौरात के बदले में मुझे सूरत फातिहा दे दी, 7 आयत पूरी तौरात सबसे बड़ी किताब थी जो उतारी गई, उसके बदले में सूरत फातिहा, और इंजील के बदले में सूरत मायदा दे दी गई, और जबूर के बदले में हामीम दे दी गई, हामीम की 7 सूरतें, 9 सूरतों में सारी आसमानी किताबें दाखिल हो गईं, वफुद्दिल तो बिल मुफस्सलात, और बाकी कुरान के जरिए से अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत बख्शी। ठीक हो गया। उलमा यूं फरमाते हैं कि सारी आसमानी किताबों का खुलासा है कुरान, और सारे कुरान का खुलासा है सूरत फातिहा, और सूरत फातिहा का खुलासा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। फिर उलमा फरमाते हैं सारे कलामों का सरदार है कुरान, और सारे कुरान की सरदार है सूरह बकरा, और सूरह बकरा की सरदार है आयतल कुर्सी। तो आयतल कुर्सी सारे कायनात के कलामों की सरदार है, कि इसमें सिर्फ अल्लाह ही बोल रहा है और अल्लाह अपना ही तारुफ करा रहा है और किसी चीज का तारुफ नहीं करा रहा। अल्लाह अल्लाह, एक बात कहूं, खुदा ना कहा करो, अल्लाह कहा करो, अल्लाह कहो, अल्लाह। अब कहो खुदा, कितना फिक्का सा लफ्ज है खुदा, और कितना भरपूर लफ्ज है अल्लाह। खुदा फारसी का लफ्ज है, अल्लाह का तर्जमान नहीं। मैं ये नहीं कहता हूं कि गलत है, गलत है, वो नहीं कहता हूं, वरना कितने फतवे लग जाएंगे मेरे ऊपर। सही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जाके सुनना, किसी जाके सुनना, कोई आलिम बैठा हो तो जाके सुने, ठीक है, कहना ठीक है। एक और कह रहा हूं, अल्लाह का पूरा तर्जमा नहीं है, मुझे इल्म तो आता नहीं, अरबी से इश्क किया मैंने और अरबी से मैंने दिल लगाया, तो मैं अल्लाह के फजल से पूरी बसीरत से कह रहा हूं, खुदा अल्लाह का तर्जमा नहीं है, गॉड अल्लाह का तर्जमा नहीं है, भगवान अल्लाह का तर्जमा नहीं है, ईश्वर अल्लाह का तर्जमा नहीं है, और देवता अल्लाह का तर्जमा नहीं है, यजदा अल्लाह का तर्जमा नहीं है, अल्लाह सिर्फ अल्लाह ही से अदा होता है, अल्लाह सिर्फ अल्लाह ही से अदा होता है। अल्लाह कहा करो, खुदा ना कहा करो। नाजायज है, इसकी बात नहीं कह रहा हूं, ये कह रहा हूं कि जब तुम अल्लाह कहते हो तो कायनात का सबसे मीठा नाम अल्लाह है, सबसे ज्यादा जलवों से भरा हुआ नाम अल्लाह है, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم। الله الله। इस आयत में 17 दफा लफ्ज अल्लाह आया है, 17 दफा, यानी जाहिर और छुपा हुआ, इसलिए 17 कह रहा हूं, जाहिर और छुपा हुआ। लफ्ज अल्लाह की खसूसियत, इसमें से कोई हर्फ निकालो मतलब नहीं बदलता, बाकी अल्फाज में से हर्फ निकालो मतलब बदल जाएगा। मैं अपने नाम से शुरू करूं, तारिक, इसका ता हटा दो, तारिक का मतलब है रात को आने वाला, जैसे मैं आया ही रात को हूं।
इसका ता हटा दो तो बन जाता है अरिक, अरिक का मतलब है बेकरार होने वाला, और ता का अलिफ हटा दो तो बन जाता है तर्क, तर्क का मतलब है खटखटाने वाला, काफ हटा दो तो तरा, किसी चीज का गलबा हो जाना, और जमील, जमील जमील उर्दू में भी जमील है, जीम हटा दो तो या मैल बन गया या मील बन गया, या हटा दो तो जमल बन गया, ऊंट बन गया, या आपको मैंने मिसाल दी है। अब मैं अल्लाह के लफ्ज के साथ, ये अल्लाह है अलिफ लाम लाम और हा, ये मैंने अलिफ हटा दिया तो लफ्ज डोलना, लफ्ज डोलना चाहिए, लफ्ज के डोलने के साथ मतलब डोलना चाहिए, तो जब अल्लाह हटा तो पीछे बचा लिल्ला, तो कुरान ने कहा लिल्लाह मा फिस समावात व मा फिल अर्द, ठीक हो गया। अब मैंने ये लाम हटा दिया, पीछे बच गया लहू, अब और डोलना चाहिए, तो कुरान ने कहा लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्द, अब पहला अलिफ लाम बाकी रख के आखिरी लाम को हटा दिया तो बन गया इलाह, तो कुरान ने कहा वहुवल्लज़ी फिस समा इलाह व फिल अर्द इलाह। और अब सबसे अजब बात, अलिफ हटाया, लाम हटाया, दूसरा लाम हटाया, हा की पेश की आवाज बाकी रखी हु, तो कुरान ने कहा अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, और कुरान ने कहा हुवल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, तो हु भी अल्लाह, लहू भी अल्लाह, इलाह भी अल्लाह, लिल्ला भी अल्लाह, और अल्लाह तो अल्लाह ही है। अल्लाह कहा कहो, अल्लाह कहा करो। तो अल्लाह ने हमसे मांगा, कहो हमसे इकरा कहो, क्या इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, याला हमें नहीं सीधे रास्ते पे चलना आता, हमारा हाथ पकड़, सिर्फ बता नहीं, हाथ पकड़ के चला, और ऐसे चला कि दुनिया भी सुखी हो आखिरत भी सुखी हो। इसके लिए अल्लाह ने दो इंतजाम किए, दो नूर उतारे, इसके लिए अल्लाह ने दो नूर उतारे के कायनात के अंधेरों को दूर करने के लिए दो नूर हैं, दिल के अंधेरों को दूर करने के लिए दो नूर हैं, कायनात के अंधेरों को दूर करने के लिए एक सूरज का नूर है और एक चांद का नूर है, एक सूरज का नूर है, एक चांद का नूर है। यहां तो चांद बड़ा मध्यम नजर आता है, जब बर्फानी इलाकों में चलते हैं और रात होती है चांदनी, तो यूं लगता है जैसे आबोताब से सूरज चमक रहा है। तो अल्लाह ने कायनाती अंधेरों को दूर करने के लिए दो नूर बनाए, एक सूरज का एक चांद का, मेरे रब ने दिल के अंधेरों को दूर करने के लिए और अल्लाह के हाथों में हाथ पकड़ाने के लिए और जन्नत के दरवाजे तक पहुंचने के लिए और पूरी दुनिया को अमन का गहवारा बनाने के लिए दो नूर उतारे। एक नूर है قد جاءكم من الله نور, एक नूर है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात का और आपकी नबूवत का, और दूसरा नूर है कुरान वत्तबउ नूर अल्लज़ी उन्ज़िल मअहु, और ये वो नूर है जो तुम्हारे घरों में मौजूद है। ये दो नूर अपने सीने में उतार लो, तुम यूं समझो कि तुमने अल्लाह के हाथों में हाथ दे दिया। अब चूंकि अल्लाह जमीन पे नहीं उतर सकता, तो उसने अपने और अपने बंदों के दरमियान जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वासिता बनाया कि ये मेरा हबीब है, इसके हाथों में हाथ देना ऐसा ही है जैसे अल्लाह के हाथों में हाथ दे दिया। यदुल्लाह फौक अईदीहिम, यदुल्लाह इन्नल्लज़ीना युबायउनक इन्नमा युबायउन अल्लाह, अल्लाहु अकबर। ये मतलब मैं ऐसे ही हवाई बात नहीं कर रहा हूं, मेरे अल्लाह ने फरमाया कि मेरे महबूब जो तेरे हाथों में हाथ दे रहे हैं वो तेरे हाथों में नहीं दे रहे, वो तेरे रब के हाथों में हाथ दे रहे हैं। अपने हाथ छुड़ा लो, छुड़ा लो हर रस्म रिवाज से, हर तहजीब और सकाफत से, हर तरजीहात से, अपने हाथ छुड़ा लो और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गजरों से अपने हाथों को सजा लो, आपके सिहरों से अपने चेहरे को सजा लो, आपकी जिंदगी को गले का हार बना लो, आपकी पाबंदियों को अपनी पांव की बेड़ियां बना लो, गले का तोक बना लो, हाथों की हथकड़ी बना लो, तो मेरे रब की कसम दुनिया में जन्नत देखोगे।
तो कुरान एक पैगाम है, कुरान एक पैगाम है जो इंसानों को पहुंचाया गया है। हाजा बलागुल लिन्नास, ये क्या पैगाम है कि ऐ मेरे बंदो मुझसे कहो कि या अल्लाह हमें नहीं पता जिंदगी कैसे गुजारनी है, तू हमें जिंदगी गुजारने का तरीका सिखा। तो फिर मेरे रब ने एक तरफ से अपने नबी को भेजा, दूसरी तरफ से कुरान को भेजा, कुरान की जेर जबर को भी महफूज रखा। यहूदियों ने कुछ अरसे के बाद तौरात तब्दील कर दी, ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम के 50 साल के बाद इंजील को, बाइबल को तब्दील कर दिया, और आज ना बाइबल अपनी असली जुबा में है ना तौरात अपनी असली जुबा में है। जो मेरे हबीब पर कलाम उतरा वो अपनी असली जुबा में है, उसी जेर व जबर के साथ है। और मेरे हबीब की जिंदगी अगरचे हमारे और उनके दरमियान 14 सदी हायल हैं, लेकिन अल्लाह की कसम वो आज भी अपनी तमाम बरकात के साथ इसी तरह हैं जैसे पहली सदी का जमाना हो, और जैसे जैसे 571 ईस्वी हो, और 12 रबील अव्वल हो, और 22 अप्रैल हो, और 628 विक्रमी हो, और यकुम जेठ हो, और जैसे वो 63 साल अपनी जिंदगी के जलवे दिखा कर गए, वो एक एक चीज मेरे नबी की मौजूद है। कोई पीछे चलने वाला हो, कोई ढूंढने वाला हो। एक बद्दू आया, कहने लगा या मोहम्मद, तो आप बुरा नहीं मनाते थे लोगों की बदतमीजी पर, बहुत खंदा पेशानी से, बहुत खंदा पेशानी से पेश आते थे। हमें जो कोई ओए करके बोला है तो हम उसके पीछे पड़ जाते, तो मैंने ओए क्यों आखे हुए, तू होंदा कौन है मैंने ओए आखण वाला। तो ये ओए या मोहम्मद, हमने कहा महम, हाँ हाँ जी जी हाजिर, था भी काफिर, कहने का सलासो खिफा खसालिम मिन कला अफहम, तेरी तीन बातें मेरी समझ में नहीं आती। आपने कहा क्या, कहा तू ये कहता हम अपने बाप दादे का दीन छोड़कर तेरे दीन पर आ जाएंगे, क्यों आ जाएंगे, और तू ये कहता है कि रूम और फारिस फतह हो जाएंगे, कैसे फतह हो जाएंगे, हमें रोटी नहीं मिलती, और तू ये कहता है कि मर के मिट्टी होके फिर उठाए जाएंगे, भला ये कैसे हो सकता है कि मर के मिट्टी हो और फिर उठाए जाए। तो आप मुस्कुराए और आपने फरमाया लाल हया ततूल बिक, उम्मीद है तेरी जिंदगी लंबी होगी। और जब अल्लाह के नबी कहते थे उम्मीद है तो वो यकीन होता था, ये हमारी तरह ये उम्मीद है कि हो जाए, जब आप कहते थे उम्मीद है तो मतलब है हो गया। आपने कहा उम्मीद है तेरी जिंदगी लंबी होगी, और तू देखेगा अरब मेरा कलमा पढ़ेगा, फिर तू देखेगा रूम और फारिस ईरान भी फतह होंगे, और फिर बाकी रहेगी तीसरी बात मौत के बाद मर के उठाए जाने की, तो हशर के दिन तेरा हाथ पकड़ूंगा और तुझे याद दिलाऊंगा तीसरी बात हो गई कि न हुई। वो भी कोई बड़ा तकड़ा था, कहने का मैं नहीं मानता, वापस चला गया। 8 हिजरी में मक्का फतह हो गया, सारा अरब कलमा पड़ गया, वो कहने लगे भाई पहली बात तो हो गई, लेकिन कलमा नहीं पढ़ा। हजरत सिद्दीक का दौर गुजर गया, हजरत उमर के दौर के दरमियान में आकर ईरान फतह हुआ और रूम फतह हुआ, तो कहने ले भाई दूसरी भी हो गई, अब तो तीसरी भी हो ही जाएगी, चल वेली हूं तू भी कलमा पढ़ ला। तो उसने अपनी खारी उठाई और मदीने आ गया, मुसलमान हो गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब आमना सामना होता मस्जिद में तो हज़रत उमर उसके लिए खड़े हो जाते, तो लोगों को यह ताज्जुब होता कि मामूली आदमी है, इसके लिए क्यों खड़े हो जाते। तो फिर एक दिन हज़रत उमर ने फरमाया कि तुम कहते होगे कि मैं इसके लिए क्यों खड़ा हो जाता हूं, जिस दिन ये आया था उस मजलिस में मैं भी मौजूद था, और उस दिन मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि क्यामत के दिन तेरा हाथ पकड़ के तुझे याद दिलाऊंगा, और क्यामत में जिसका हाथ मेरे नबी ने पकड़ लिया जन्नत में दाखिल करने से पहले नहीं छोड़ेंगे, जन्नत में दाखिल करने से पहले नहीं छोड़ेंगे, ये जन्नती है इसलिए इज्जत करता हूं।
मेरे भाइयों, बहुत बड़ा मजमा है, अंदर भी बाहर भी, और आवाज जा रही है दूर दूर तक, घरों में भी, अल्लाह के वास्ते अगर अपने मसाइल का हल चाहते हो, हुकूमतों से मुतालबे करने छोड़ दो, वावेले करने छोड़ दो, अल्लाह के सामने झुक जाओ और अल्लाह के नबी के हाथों में हाथ दे दो और उनकी जिंदगी में ढल जाओ, उनके पीछे चल पड़ो, अल्लाह का गैबी निजाम तुम्हारी हिफाजत के लिए उतरेगा। सलमान फारसी इराक के गवर्नर थे, चोरियां होने लगी जैसे आजकल कराची में, पूरे पाकिस्तान में हो रही, चोरियां होने लगी, तो लोगों ने आकर शिकायत की, जनाब अमीर साहब चोरियां बहुत बढ़ गई हैं। अच्छा, कागज लाओ, कलम लाओ, कागज कलम, कागज कलम। अल्लाह के बंदे सलमान फारसी की तरफ से जंगल के दरिंदों के नाम, रात को जो आदमी तुम्हें मशकूक नजर आए उसे चीर फाड़ के फेंक दो, और कहा ये मेरा पर्चा ले जाओ और शहर के बड़े दरवाजे के ऊपर लटका दो, और आज शहर का दरवाजा खोल दो। पहले बंद होते थे कि चोरियां बढ़ गईं, और फरमाया खोल दो, और कहा लोगों को बता दो जो निकलेगा अपनी जिंदगी का खुद जिम्मेदार होगा। जब इशा की नमाज हुई और सोने का वक्त हुआ तो जंगल से गौल के गौल शेर और चीतों का शहर में दाखिल हो गया। तुम अल्लाह उसके रसूल के गुलाम बनो, गुलाम बनो, मेरे रब की कसम उसकी मदद देखोगे। नेहम कादसिया की जंग बहुत बड़ी जंग होने वाली थी, उसके लिए सिपाहियों के लिए गल्ला इकट्ठा करना था और खाना फराहम करना था, तो एक इलाका था मीसान, वहां जानवर बहुत थे, चरवाहों चरवाहे ज्यादा थे, तो हजरत साद बिन अबी वकास ने अमर बिन आसिर अंसारी को, आसिम बिन अमर अंसारी को भेजा कि वहां से जानवर लेकर आओ। जब ईरानियों को पता चला, उन्होंने सारे जानवर जंगल में छुपा दिए। जब ये 500 का दस्ता पहुंचा तो उनसे कहने लगे, भाई हमें कुछ जानवर चाहिए, मिल जाएंगे? कजू कोई नहीं थे तब, मोई हुई बकरी कोई नहीं, तो की वे खड़ आ गए, तो वो सारा वाकई कुछ भी नहीं था। तो वो खड़े थे कि जंगल से आवाज आई, हा नहनु, ये अरबी का एक मुहावरा है, आओ हमें पकड़ लो हम हाजिर, आओ हमें पकड़ लो हम हाजिर, आओ हमें पकड़ लो हम हाजिर, जोर से आवाज आई। तो जब ये जंगल में गए तो सब गाय बकरियां भेड़ बैल यूं सर झुका के खड़े हुए थे, खबरम रसीद इमशब के निगाह रखा ही आमद, सर मन फिदा राहे बसवा रखा ही आमद, नशवद नसीब दुश्मन के शवद हला के तेगत, सर दोस्तां सलामत के तो खंजर आजमाई। क्यों क्यों, आओ आओ हम हाजिर हैं, हम हाजिर हैं। मेरे नबी के साथ जब हुआ तो उनके गुलामों के साथ भी हुआ। 10 तारीख है, हज का दिन है, और आप कुर्बानी के लिए जानवरों को बुलवाते हैं, 100 ऊंट लाए जाते हैं, उनमें से 63 ऊंट आगे लाए जाते हैं जो आपने ज़बह करने हैं, उनमें से 5 ऊंट आपके सामने खड़े किए जाते हैं, उनमें से 1 ऊंट आपके सामने लाया जाता है, और आप बर्चा उठाकर उस पर यूं मारते हैं ज़बह करने के लिए। जब पिछले ऊंटों ने देखा कि ये तो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों ज़बह हो गया, तो सारे ऊंटों में जंग शुरू हो गई, और हर ऊंट रस्सी तोड़ा के पहले आके ज़बह होना चाहता था। नशवद नसीब दुश्मन के शवद हला के तेगत, सर दोस्तां सलामत के तो खंजर आजमाई। अल्लाह से सुलह कर लो, अल्लाह के हबीब से सुलह कर लो। हमारी बगावत है जब सारा बाजार झूठ बोल रहा हो, जब 100 में 100 ताजर झूठा हो, कोई लाखों में 1 सच्चा हो, तो उसका सच इतने बड़े तूफान का मुंह कैसे मोड़ेगा। जब 100 में 100 ताजर मिलावट करता हो, जब 100 में 100 ताजर धोखा देता हो, जब 100 में 100 ताजर डंडी मारता हो, जब 100 में 100 अफसर रिश्वत लेता हो,
جب ہر طاقتور ظالم ہو، جہاں کا غریب بھی ظالم ہو، جہاں ہر مرد عورت جھوٹ بولے، جہاں ہر آدمی داؤ لگے تو دھوکہ دینے سے باز نہ آئے، ریڑی والا بھی دھوکہ دینے سے باز نہیں آتا، ہمارا مزدور دھوکے باز ہے کہ 8 گھنٹے کا کام 48 گھنٹے میں کرتا ہے، ہمارا مستری دھوکے باز ہے، 1 ہفتے کا کام 1 مہینے میں کرتا ہے، میں کہاں کہاں اور کیا کیا دکھاؤں۔ فیصل آباد فجر کی نماز پڑھ کے نکلا سیر کرنے، واپس آیا تو ایک ریڑی والا نظر آیا دور سے، سفید پکڑی سفید داڑھی۔ ریڑی والے عام طور پر ایسے نہیں ہوتے، دنیا کے بھی غریب ہوتے ہیں، دین کے بھی غریب ہوتے ہیں۔ تو مجھے بڑے پیارے لگے وہ بزرگ، تو میں جب ان کے قریب سے گزرا تو میں نے ان کو ایک دفعہ پھر یوں دیکھا، تو میں نے دیکھا ویسے رو رہے تھے خاموش آنسوؤں کے ساتھ، اور ان کا ایک ہاتھ تھا ریڑی کے اوپر اور ایک ہاتھ تھا پیٹی کے اوپر، اور ایسے آنسو گر رہے تھے ایسے۔ میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا بزرگ کو خیریت ہے، کیوں رو رہے ہیں؟ تو کچھ بولی نہیں، کھول کر کچھ بولے نہیں، پیٹی میرے آگے ایسے الٹا دی، ساری ریڑی پر سیب بکھر گئے، جو پہلی لیئر تھی وہ ستھرے سیب تھے، نیچے سارے گلے ہوئے سیب تھے۔ یہ کسی طاقتور نے دھوکہ نہیں دیا، یہ ایک مزدور نے دھوکہ دیا ہے، ایک باغ خریدنے والے نے دھوکہ دیا ہے، جس نے 1-2 لاکھ میں سیب کا باغ خریدا ہوگا اور اس نے اپنے گندے بھی نکالے ہوں گے۔ آئے ہائے ہائے، وہ کہنے لگے بیٹا میں بہت غریب ہوں، یہ جو انہوں نے بہت پہ زور دیا، یہ آج بھی جب میں یہ قصہ سناتا ہوں میرا زخم ایسے تازہ ہو جاتا ہے کہ لگتا ہے وہ بہت کا لفظ پھر خنجر کی طرح میرے دل میں اتر گیا ہے۔ بیٹا میں بہت غریب ہوں، میں صبح سویرے منڈی جاتا ہوں، ایک پیٹی لاتا ہوں موسم کے پھل کی، عصر تک وہ بک جاتی، پھر میں اپنے بچوں کے لیے تازہ آٹا لے کے، آج کسی نے میرے بچوں کی روٹی مجھ سے چھین لی۔ تمہاری پولیس تمہیں امن کیسے دے گی، تمہاری فوج تمہارے تمہیں امن کیسے دے گی، جب میں نے تم نے سب نے اللہ اس کے رسول سے بغاوت کا جھنڈا اٹھایا، ان سب بڑے تاجروں نے بینکوں کو آباد کیا ہوا ہے، ان کا رونا کیا روں؟ چھوٹے چھوٹے لوگوں نے بھی سیونگ اکاؤنٹ میں پیسے رکھے ہوئے ہیں کہ ہمارے پیسے بڑھ رہے ہیں بڑھ رہے ہیں بڑھ رہے ہیں، کیوں نہیں خیال آتا کہ ہم نے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کی ہوئی؟ نماز چھوڑ دو اللہ ناراض ہے، شراب پیو اللہ ناراض ہے، روزہ نہ رکھو اللہ ناراض ہے، زکات نہ دو اللہ ناراض، یہ تو چھوٹے گناہ، کافر مشرک اللہ ناراض ہے، لیکن اس دھرتی پر صرف ایک گناہ ہے۔ اللہ کے واسطے میری سنو، عقیل نے بڑے بڑے لوگ بھی بلائے ہوں گے، اللہ کے واسطے میری بات سنو، میری فریاد سن، میں کوئی پیشہ ور خطیب نہیں ہوں، میں عقیل کے پیسوں پہ یہاں نہیں آیا ہوں، میری سنو، میرا رب کہتا ہے یا سود چھوڑ دو یا پھر میں اور میرا رسول تمہارے خلاف جنگ کریں گے۔ جس کے پاس 4 پیسے زیادہ آتے ہیں وہ بینک بنا کے بیٹھ جاتا، بینک خرید لے، پہلے اللہ سے صلح تو کرو۔ کہتے ہو چوریاں ہیں ڈاکے، ہاں وہ بھی ہمارے اپنے ہیں، واللہ میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں، بد دعا نہیں کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں، چونکہ اگر یہ اس حال میں مر گئے تو بڑی خوفناک جہنم میں جائیں گے، اور یہ میرے نبی کے امتی ہیں،
نہ انہیں اللہ کے نبی کا دیدار نصیب ہوگا نہ اللہ کا دیدار نصیب ہوگا. اور جہنم کی آگ اس سے الگ ہے, یا تو اللہ کی جہنم کو جا کے پانی سے بجھا دو, قصہ ہی مکا دو, اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دو, جزا سزا کا تصور مٹا دو, اور اتنے طاقتور بن جاؤ کہ آج تم لوگوں کی گردنیں اتارتے ہو تو کل جب ملک الموت تمہاری روح کھینچنے کے لیے آئے تو اس کو بھی کلاشنکوف مار دینا اور اس کے بھی سامنے کھڑے ہو کے دکھا دینا, یا اتنی طاقت پیدا کرو کہ جب تمہیں اٹھا کے قبر میں لے جا رہے ہوں تو جانے سے انکار کر دینا, اڑ جانا میں نہیں جانتا لال حضور, یا منکر نکیر سے ٹکر لے کے دکھاؤ, یا اللہ کے سامنے قیامت کے دن اڑ کے دکھاؤ, یا یہ کرتوت کر کے میرے نبی سامنے کر کے تم, ہم کیسی امت ہیں جس کے لاڈلوں کے سر ذبح کٹ گئے. ارے بکرے کو ذبح کرتے ہوئے بھی رحم آ جاتا ہے, اپنی قربانی کے جانور کے سر پہ کھڑا ہونا مستحب ہے, میں نہیں کھڑا ہو سکتا, مجھے میرا دل گھبرانے لگتا ہے. اور پیچھے مڑ کے دیکھو 61 ہجری میں حسین کا سر گلا کاٹا جا رہا ہے, ذبح کیا جا رہا ہے بکرے کی طرح, اس کے معصوم عبداللہ کو ذبح کیا جا رہا ہے, اس کے علی کو ذبح کیا جا رہا ہے, اے حسن کے قاسم کو ذبح کیا جا رہا ہے, اور حسین کا کٹا سر ابن زیاد کے سامنے وہ منہ پہ چھڑیاں مار رہا ہے, اور ابو برزہ اسلمی کھڑے ہو کے فرماتے ہیں بدبخت یہ چھڑی ان ہونٹوں سے ہٹ, میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا, ان ہونٹوں کے بوسے لیے, اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ جنت بھی ہے جہنم بھی ہے. آؤ آج مل کے اللہ کی دوزخ کو بجھا دیں اور اللہ کی جنت کو آگ لگا دیں, اور منکر نکیر اور اسرائیل کو بھی کلاشنکوف سے اڑا دیں, پھر جاؤ جو مرضی عزتیں لوٹو, قتل کرو, بندے اٹھاؤ, سود کھاؤ, نوکروں کو مارو, نوکروں کو گالیاں دو, ہر گھر میں نوکر بے عزت نہیں ہو رہے, ہر گھر میں نوکرانیاں بے عزت نہیں ہو رہی, بیگم سے چائے کی پیالی نہیں پورا سیٹ ٹوٹ جائے تو صرف اتنا کہتے اوہ سیٹ ٹوٹ گیا, اور نوکرانی سے پیالی ٹوٹ جائے تو اس کی عزت اتار کر اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی ہے, اپنے ہاتھوں سے گاڑی لگ جائے تو بس اوہ گاڑی لگ گئی, ڈرائیور کے ہاتھوں گاڑی لگ جائے تو اس کی عزت اس کے ہاتھ میں پکڑا دی جاتی. کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا؟ ملازم کو وقت کے تنخواہ نہیں دیتے, کیا یہ ظلم ہر گھر میں نہیں ہو رہا؟ دو دو لاکھ کا سوٹ پہن کر 35-35 لاکھ کی گھڑی پہنتے ہیں, اور غریب کا اپنا نوکر آ جائے میرا بچہ بیمار ہے پیسے دے دیں, تمہیں پتہ آج کل بڑا مندا ہے کوئی پیسے ہیں کوئی نہیں, کیا یہ نہیں ہو رہا؟ جب یہ ہو رہا ہے تو پھر پہلے میں اپنے آپ کو اور آپ کو خطاب کر کے کہتا ہوں آؤ مل کر توبہ کریں, آؤ اللہ کے دربار میں توبہ کریں, اللہ سے صلح کریں, اعلان جنگ اللہ سے, اور کہتے ہو حکومت والوں سے امن لاؤ, یہ امن لا سکتے ہیں؟ ہمارے جیسے کمزور ہیں, پولیس امن لا سکتی؟ سارے پاکستان کی پولیس 6-7 لاکھ 8 لاکھ 10 لاکھ, سارے پاکستان کی فوج 7-8 لاکھ, یہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہاں ہاں, اسے بلاؤ جو سوتا نہیں, اسے بلاؤ جو اونگتا نہیں, اسے بلاؤ جو ڈرتا نہیں, اسے بلاؤ جو دبتا نہیں, اسے بلاؤ جو گھبراتا نہیں, اسے بلاؤ جس کے لشکر کی حد نہیں, جس کی ذات کی حد نہیں, جس کی طاقت کی حد نہیں, جس کے خزانوں کی حد نہیں, جس کی قوت کی حد نہیں, جس کے ملک کی حد نہیں, جس کی شاہی کی حد نہیں, جس کی کبریائی کی حد نہیں, جس کی عظمت کی حد نہیں, جس کی ہیبت کی حد نہیں, جس کے لشکروں کی حد نہیں, جس کی جاہ و جلال کو زوال نہیں, جس کی ذات کو موت نہیں, جس کی ذات کو حاجت ضرورت نہیں, وہ کون ہے؟ وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. وہ کون ہے؟ وہ رحمان ہے. وہ کون ہے؟ وہ رحیم ہے. وہ کون ہے؟ وہ الملک القدوس ہے. وہ کون ہے؟ وہ السلام المؤمن المؤمن ہے. وہ کون ہے؟ وہ العزیز الجبار المتکبر.
वो कौन है? वो है जो तुम्हारी शारख से ज्यादा करीब है, और उसी को हम नंगे हुए खड़े हैं। किसने बच्चियों को घुंघरू पहनाए? यहूदियों ने आकर। मैं तवायफों के बाजार भी जाता हूं अल्लाह के फजल से, उन बच्चियों की कहानी सुन के मेरा कलेजा फट जाता। ये तवायफ बन गई, और नचाने वाला वैसे का वैसा साहबी रहा जिसने घुंघरू पहनाए, जिसने उसकी इज्जत से उसकी इज्जत को पैसों पे खरीदा, वो तो वैसे का वैसा सौब है। और जो बिक गई अपनी गुर्बत की मारी हुई, वो तवायफ बन गई, वो रंडी बन गई। किसने इनको तवायफ बनाया है? किसने इनको रंडी बनाया है? किसने इन्हें घुंघरू पहनाए? डिफेंस वालों ने नहीं पहनाए, कराची मुल्तान लाहौर वालों ने नहीं पहनाए, किसने पहनाए हैं? तुम्हारे अंदर हया होता तो किसी गरीब की बेटी को घुंघरू ना बांधने पड़ते, मालदार सखी होते तो किसी गरीब की बच्ची की इज्जत नीलाम ना होती। बनी इसराइल में एक नौजवान था, किफल उसका नाम था, मेरे नबी ने किस्सा सुनाया तिर्मिज़ी में। वो रोजाना नई लड़की लाता था अपनी अय्याशी के लिए। एक रात एक लड़की को लेकर आया, 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है, 60 दिनार आज का 30 लाख रुपया है। एक रात का जब कमरे में आया तो वो लड़की बैठी रो रही थी, तो किफल ने कहा क्यों रो रही हो, मैं जबरदस्ती तो नहीं लाया? तो उस लड़की ने कहा किफल मैं इज्जतदार हूं, मेरी इज्जत नीलाम हुई है फकर की वजह से, मैं इज्जतदार, मेरी इज्जत आज नीलाम हुई है फकर की वजह से। जब मालदार लोग गरीबों पे खर्च नहीं करते, गाड़ियों के मॉडल बदलते हैं, हर साल नए प्रोजेक्ट लगाते हैं, तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। किसी को बिठा दो, नून लीग आ जाए, काफ लीग आ जाए, ये नहीं नहीं नहीं, ऊपर से फैसले आएंगे, वो आएंगे जब मैं और आप अल्लाह से सुलह करेंगे। तो किफल रोने लगा, आंखों में आंसू आ गए, कहा बहन जिस इज्जत के साथ आई थी उसी इज्जत के साथ वापस चली जा, और मैं बड़ा कुत्ता इंसान हूं, मैं तेरे आंसुओं के तुफैल तौबा करता हूं, या मेरे लिए बख्शिश की दुआ कर दे। और किफल को नहीं पता होने वाला क्या है आगे। वो लड़की घर पहुंची, पीछे किफल बैठा बैठा मर गया। जिस हाल में ये जिंदगी गुजार रहा था, कल इसकी मैयत को कंधा देने कोई ना था, गुसल देने कोई ना था, दफन करने कोई ना था, ये ऐसी गलत जिंदगी वाला था। वाह ए मेरे रब, देख रहा है तू, सुन रहा, और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे, ये तो मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती है, और हम तो मोहम्मद मुस्तफा के उम्मती बैठे हुए हैं। मेरे रब, मेरे रब, काश अपने अल्लाह को भी कहीं ढूंढते, कहीं उसके हबीब की प्यारी जिंदगी ढूंढते। माओ को बुखार चढ़ा हुआ है, कितने ए आए, कितने ए आए, कितने बी आए, कितने सी आए। ताजरों को बुखार चढ़ा हुआ है, इस साल प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, अगला कब शुरू होगा, अगला कब शुरू होगा। मेरे रब ने अगले दिन जब सुबह हुई और लोग उठे तो उन्होंने देखा तो किफल के दरवाजे पर लिखा हुआ था बड़ा नूरानी चमकता हुआ, इन्नल्लाह कद गफर लिल किफले, ए लोगो अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है। इस लिखने का क्या मतलब था कि जाओ कंधा दो, जाओ गुसल दो, जाओ कब्र में उतारो, हमने माफ कर दिया। और ये तो अल्लाह के नबी की उम्मत है, अगर अपने मसाइल का हल करना है तो कुरान में ढूंढो, इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक्वम, कुरान में ढूंढो, वनुनज्जिलु मिनल कुरान मा हुवा शिफा, कुरान में ढूंढो, उहकमत आयातुहु थुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर,
قرآن میں ڈھونڈو, وتمت کلمت ربك صدقا وعدلا لا مبدل لکلمات, قرآن میں ڈھونڈو, انه لقول فصل وما هو بالهزل, یہ میرے رب کا کلام ہے, پیغام ہے, آؤ اپنا ہاتھ چھڑا کر اللہ کے حبیب کے ہاتھوں میں دے دو. میرے رب نے اعلان کیا, یا سود چھوڑ دو یا میں اور میرا رسول تمہارے خلاف اعلان جنگ کریں گے. اور بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں سود کے بغیر پھر تجارت کیسے چلے گی, یا اللہ کو راضی کر لو یا تجارت چلا لو. اللہ کا قرآن بھی جھوٹا, اللہ بھی جھوٹا, اللہ کا نبی بھی جھوٹا. چلے گی تجارت ہرس و حوث چھوڑ دو, چلے گی تجارت جھوٹ چھوڑ دو, چلے گی تجارت لالچ چھوڑ دو, چلے گی تجارت تما چھوڑ دو, چلے گی تجارت حوث چھوڑ دو, چلے گی اللہ سچا یا میں سچا, میرا نبی سچا یا میں سچا, یا اللہ کو راضی کر لو یا تجارت چلا لو. اللہ کا قرآن بھی جھوٹا, اللہ بھی جھوٹا, اللہ کا نبی بھی جھوٹا. چلے گی تجارت ہرس و حوث چھوڑ دو, چلے گی تجارت جھوٹ چھوڑ دو, چلے گی تجارت لالچ چھوڑ دو, چلے گی تجارت تما چھوڑ دو, چلے گی تجارت حوث چھوڑ دو, چلے گی اللہ سچا یا میں سچا, میرا نبی سچا یا میں سچا. میرے بھائیو, میرے بھائیو, 14 صدی میں 2 ریاستیں اسلام کے نام پر وجود میں آئی ہیں. دعویٰ کوئی نہیں کرتا کبھی بھی کہ میں نے بہت پڑھا ہے, لیکن میں نے, میرا زندگی میں اور کوئی کام نہیں رہا, یا تبلیغ ہے یا پڑھنا ہے, یا تبلیغ ہے یا پڑھنا ہے. 14 صدی میں اسلام کی, انسان کی تاریخ میں, اسلامی تاریخ میں صرف 2 ریاستیں اسلام کے نام پر وجود میں آئی ہیں 14 صدی میں. 14 صدی میں دور, اب تو 15 صدی شروع ہو گئی, اس کے بھی 34 سال گزر گئے. 2 ریاستیں اسلام کے نام پر وجود میں آئیں, ایک پہلی صدی میں مدینہ کی ریاست اور ایک 1947 میں پاکستان کی ریاست. اور میں اللہ پہ قربان جاؤں, اللہ نے اس خطے کو رمضان میں وجود بخشا اور 27ویں رات میں وجود بخشا. کتنے بڑا احسان کیا کہ اب یہ لو خطہ اور مجھے راضی کر کے دکھاؤ, عزت کی حفاظت کر کے دکھاؤ, جان مال کی حفاظت کر کے دکھاؤ, یہاں میرے دین کا جھنڈا بلند کر کے دکھاؤ, ماں باپ کو عزت دے کے دکھاؤ, حلال تجارت کر کے دکھاؤ, سچ بول کے دکھاؤ, عدل کر کے دکھاؤ, انصاف کر کے دکھاؤ, پڑوسوں کے لیے رحمت بن کے دکھاؤ, غریبوں کے لیے سخی بن کے دکھاؤ, مالداروں کے لیے غریبوں سے کہا خوددار بن کے دکھاؤ, اوروں کی بیٹی کو اپنی بیٹی بنا کے دکھاؤ, اوروں کی عزت کو اپنی عزت بنا کے دکھاؤ. یہ خطہ تمہارے ہاتھ میں ہے, لیکن چمن میں تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا, ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں, ایک شور تھا غل تھا, کھلی جب آنکھ نرگس کی, نہ تھا جز خار کچھ باقی, حیا بھی گیا, محبت بھی گئی, عدل بھی گیا. جس دیش کی عدالتیں ظالم ہوں, جس دیش کا وکیل ظالم ہو, جس دیش کا جج ظالم ہو, عدل کہاں سے آئے گا؟ جس دیش کا فقیر ظالم ہو, جھوٹے کیس, جھوٹے مقدمے, جھوٹی گواہیاں, کھلی جب آنکھ نرگس کی, سب پھول گئے, ماں باپ کی محبت گئی, ماں باپ کی عقیدت و اطاعت گئی, کیا باقی تھا؟ نہ تھا جز خار کچھ باقی, بتاتا باغباں رو رو, یہاں غنچہ یہاں گل تھا, یہاں غنچہ یہاں گل تھا. داستانیں رہ گئیں اور پورا میرا دیس ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ایک آگ کی بھٹی بن گیا, ایک ابلتا ہوا, دہکتا ہوا لاوا بن گیا. جہاں مائیں اولاد سے خوف زدہ ہوں, جہاں باپ اولاد کے سامنے بول نہ سکے, جہاں کسی کی زمین دبانا کاروبار بن جائے, کسی کو قتل کرنا کھیل بن جائے, میرے بھائیو, سب سے زیادہ عذاب, سب سے زیادہ اللہ کا غصہ, سب سے زیادہ اللہ کی پکڑ 2 آدمیوں پہ آنے والی ہے.
दो आदमियों पे आने वाली है, दो आदमियों पे आने वाली है, दो आदमियों पे आने वाली है, एक सूद खाने वाला, एक सूद खाने वाला, एक सूद खाने वाला और एक कत्ल करने वाला, कत्ल करने वाला, कत्ल करने वाला। मैं झोली फैलाता हूं, तुम ये तो कहते हो कत्ल कर गया, और ये जो सूद के इदारे चल रहे हैं, कभी इनके बारे में सोचा है? चोर को तो ढूंढते फिर रहे हो, और ये जो अल्लाह से जंग कर रहे हैं, इनके बारे में कभी सोचा है? मेरे भाइयों, मैं बहुत दर्द से ये बातें कह रहा हूं, मैं तनकीदन नहीं कह रहा हूं, मैं इसी देश की पैदावार हूं। मेरे नबी ने भी वतन से प्यार किया था। जब आप मक्के से निकले थे तो आपने कहा था, या मक्का तो मा अतिया बक मिन बलदिन व अहब्बक इलैया, ए मक्का तू मुझे कितना प्यारा है, तू मुझे कितना महबूब है, मेरी कौम ना निकालती मैं तुम्हें छोड़ के कभी ना जाता। तो वतन की मोहब्बत तो नबियों को भी थी। जब आप मदीने पहुंचे तो फिर आपने मदीने के लिए दुआ की कि या अल्लाह मक्के से दुगनी बरकतें मदीने में डाल दे। एक कुरैशी नौजवान बाजार में खड़ा मक्के को याद करके शेर पढ़ रहा था, अल्लाह के नबी पीछे आके खड़े होकर सुनने लगे। मैं जा रहा था इंडिया 1982 में, अब मुआजर नहीं लोकल है, तो मैं एक सिख को दावत दे रहा था, जालंधर से लोग चढ़े, रश था, एक नौजवान मेरे पास आके खड़ा हो गया, वो मेरी बातें सुन रहा था। वो मुझसे कहने लगा, आप कहां से हैं? मैंने कहा पाकिस्तान। पाकिस्तान में कहां से हैं? मैंने कहा मुल्तान। मुल्तान में कहां से हैं? मैंने कहा आप डिटेल क्यों पूछ रहे हैं? कहने लगा मैं भी मुल्तान का हूं, स्मॉल टाउन तो लंबा। तो आगे मैं हंस पड़ा, मुझे कहने लगा हंसिया क्यों है, क्यों हंसे हो? मैं कहा मैं तो लंबे दा है, अब अपनी बोली बोली है। और एकदम पीछे गया, अपनी बहन को कहा कि तुलंबे का एक नौजवान बैठा है, ये 1982 की बात, वो कुछ 60-65 साल की औरत शेरनी की तरह आई और यूं धक्का दिया, यूं धक्का दिया। और मेरे सामने तीन आदमी बैठे थे, उनमें जबरदस्ती घुस के बैठी, एक इधर जा गिरा, एक उधर हो गया। मुझे कहने की विपुत्रा तू तुलंबेदा है, विपुत्रा तू तुलंबेदा है, हाय मैं ठर पवा, तू तुलंबेदा है, हाय मैं ठर पवा, तू तुलंबेदा। मैं कह जी माँ जी मैं तुलंबेदा। सोनी पत तक वो औरत खामोश नहीं हुई और तुलंबा तुलंबा करती चली गई। तो मेरे नबी कान लगा के खड़े होके सुनते रहे, सुनते रहे। फिर एकदम फरमाने लगे, ओ भाई चुप हो जा, मक्का याद न दिला, चुप हो जा, मक्का याद न दिला, मदीने में दिल लगने दे, मदीने में दिल लगने दे। तो ये मेरा देश है, ये आपका देश है, इसे अमेरिका ने बर्बाद नहीं किया। किसी को छींक भी आए तो कहते हैं अमेरिका की साजिश है। इसे हिंदुस्तान ने बर्बाद नहीं किया, इसे इसराइल ने बर्बाद नहीं किया, इसे तारिक जमील ने बर्बाद किया है, इसे ये जो मेरे सामने मजमा बैठा है इसने बर्बाद किया है, इस 18 करोड़ इंसानों के झूठ ने और जुल्म ने और शराब ने और जिना ने और बद्यांति ने और खोट ने और माँ बाप की नाफरमानी ने और नाहक कत्ल और नाहक जमीनों पे कब्जे और चोरियां और ढाके और लगाते जाओ, इस सब ने मेरे देश को बर्बाद किया है। तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा, मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। पीछे देखो तो सही कौन खड़ा है जिसने तुम्हारे लिए औलाद ज़बह कर दी, हुसैन जैसों को। है है, आज 12 रबीउल अव्वल है और आज 7 जून है और 633 ईस्वी है और 11 हिजरी है और गर्म दोपहर शुरू हो चुकी है और आप अपनी बेगमात को बुला रहे हैं और उनको रुख्सत फरमा रहे हैं। फिर अपनी बेटी को बुलाया और उसके कान में कहा, बेटी मैं जा रहा हूं।
वो रोई, कहा नहीं रो नहीं, तेरी मेरी मुलाकात सबसे पहले होगी। हजरत आयशा बैठी हुई हैं, चूंकि उनके तो आपने सीने पर टेक लगाई थी, हजरत आयशा ऐसे सोफे की तरह, और आप यूं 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 ऐसे थे ऐसे ऐसे। फिर आपने हजरत अली को बुलवाया और उनका सर अपनी गोद में रखा और उनके सर पे और कमर पे हाथ फेरते रहे और कुछ दुआ देते रहे, फिर उनको रुखसत फरमाया, फिर सबसे आखिर में किन्हें बुलाया, जिन्हें कहते थे मेरी आंखों की ठंडक हसन हुसैन। जब हजरत हसन पैदा हुए तो आपने अली से पूछा क्या नाम रखा है, कहा जी हर्ब जंगजू, कहा नहीं इसका नाम है हसन। फिर हुसैन पैदा हुए, आपने पूछा अली क्या नाम रखा है, कहा जी हर्ब जंगजू, कहा नहीं ये हुसैन। फिर आपने फरमाया जब से आदम की औलाद चली है ये दो नाम अल्लाह ने मेरे बच्चों के लिए संभाल के रखे थे, इससे पहले किसी का नाम हसन हुसैन नहीं रखा गया, ये मेरे बच्चों को नाम दिया गया है और उनको सीने पे लिटा रहे हैं और उनको उनको प्यार कर रहे हैं। और आप सोए हुए थे, आंखें लगे, कभी कभी आप चादर, एक चादर ऊपर एक तहमद नीचे, आप चादर ऊपर लिए सो रहे थे, कुर्ता नहीं, चादर ऊपर से हट गई, हसन आए छोटे बच्चे और दौड़ते दौड़ते आकर अपने नाना के पेट पे चढ़ गए, आगे नाफ नजर आया तो बच्चे को यूं नजर जैसे ये सुराख है, उसने वहीं धार मारी पेशाब की, और जब पेशाब की धार मारी तो आपकी आंख खुली तो आप चुप करके लेटे रहे। मैं कसम खा के कहता हूं मेरा बच्चा होता तो मैं उठा के उधर कर देता, खुद इधर हो जाता, तो अब चुप करके लेटे रहे। जब हसन पेशाब से फारिग हुए फिर उनको उठाया, ऐसे लाड दिए, ऐसे लाड दिए, दोनों को बुलाते, हज़रत फातिमा से कहते ऐन लुका, शरारती बच्चों को भेजो, शरारती बच्चे आओ। हसन हुसैन दौड़ते दौड़ते आते, आप उनके सामने घोड़ा बन जाते, हाथ भी टेक देते, पांव भी टेक देते, कहते आओ मेरी कमर पे चढ़ जाओ, फिर उनको कमरे में चक्कर दिलवाते, फिर सर ऊपर करके पूछते तुम्हारा ऊंट कैसा है, तुम्हारा ऊंट कैसा है, आपस में उनकी कुश्ती करवाते। एक दफा कुश्ती करवा रहे और आप हुसैन को कह रहे शाबाश शाबाश, तो हज़रत फातिमा कहने लगी या रसूल अल्लाह अब हुसैन को ही शाबाश दे रहे हैं, हसन को नहीं दे रहे। तो आपने कहा ये जिब्रील मेरे पास खड़ा भी हुसैन को शाबाश दे रहा है, मैं भी उसी को शाबाश दे रहा हूं। सबसे आखिर में उनको बुलाया और यूं अपने दोनों बाजू में ले लिया ऐसे, और दोनों के सर चूमने लगे और आंखों में आंसू जारी हो गए कि एक को जहर में तड़पता देख रहे थे और एक का सर नेजे पे चढ़ता हुआ देख रहे थे। इसके बाद भी गुंजाइश है कि मैं झूठ पे कारोबार करूं, मैं लोगों की जमीनें दबाकर बच्चों के लिए रिस्क बनाऊं, अपनी बेटी को जेवर से सजाने के लिए किसी की बच्ची के मुंह से नवाला छीन लूं, अपने घरों के चराग रोशन करने के लिए लोगों के दिए बुझा दूं, अपने महल तामीर करने के लिए लोगों की झुग्गियों पर बुलडोजर चला दूं, कब तक जिंदा रहना है, मौत मर गई है नहीं आएगी। दुनिया का सबसे बड़ा कातिल चंगेज खान है, सबसे बड़ा कातिल चंगेज खान, आज उसकी खबर का निशान नहीं है। दूसरे नंबर पर तैमूर बदबख्त, उस समरकंद में पड़ा हुआ है। तीसरे नंबर पर सिकंदर यूनानी, उसकी खबर का निशान कोई नहीं है। प्यार किया दोनों को, चूमते रहे रोते रहे, चूमते रहे रोते रहे, जाओ वो गए तो जिब्रील आ गए, खड़े हो गए। आपने फरमाया क्या हुआ, कहा जी मौत का फरिश्ता आ चुका है, अंदर आने की इजाजत चाहता है। तो आपको तो पहले ही पता था कि आज रवानगी है, तो आपने कहा आ जाए। तो मलकुल मौत ने अंदर आकर कहा अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह मैं आज पहली दफा किसी को सलाम कर रहा हूं और वो आप हैं। फिर कहने का या रसूल अल्लाह पहली दफा आपके रब ने फरमाया पूछ के अंदर जाना, बिन पूछे ना जाना। या रसूल अल्लाह पहली दफा अल्लाह ने फरमाया आना चाहे तो ले आना, रहना चाहे तो छोड़ के आ जाना।
तो आपने कहा मैं इजाजत दे दूं तो मेरी जान भी निकालोगे? कहा जी निकालूंगा। फिर आपने जिब्रील को देखा, तेरी क्या राय है? तो जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह आपकी मुलाकात के शौक में है, ऐसे मरो के अल्लाह मुलाकात के शौक में, ऐसे ना मरो कि कब्र में आग उठ रही हो और रग रग से रूह खींच खींच के निकाली जा रही हो। कभी जालिमों को मरते देखो किस तरह मरते हैं। तो आपने जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह अल्लाह आपकी मुलाकात के शौक में है, तो आपने फरमाया अच्छा तो जाओ वापस और अल्लाह से पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेगा, मेरे बाद हसन हुसैन के साथ क्या करेगा, वो मुझे पता है। एक ज़बह होगा, एक जहर में तड़प तड़प के जान दे देगा। हज़रत हुसैन कहने लगे भाई मुझे बता तुझे किसने जहर दिया है? तो आपने फरमाया क्या करोगे, कत्ल करोगे उसे? कत्ल करोगे? कहने लगे हां कत्ल करूंगा। कहने ही बता था, अगर वो ना हुआ कोई और हुआ तो एक बेगुनाह का कत्ल मेरे जिम्मे पड़ गया, और अगर वो वही है तो क्यामत दूर नहीं, मैं वहां जाके खुद निमट लूंगा। हां मेरे भाइयों, आओ आज हम अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, आज हम अल्लाह की बारगाह में सुलह करें, अल्लाह के साथ अल्लाह के रसूल के साथ सुलह करें, जो मौत पे नहीं भूले। आपने जिब्रील से कहा अच्छा जाओ अल्लाह से पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेगा, मैं फिर जवाब देता। किसी नबी ने ये सवाल नहीं उठाया, आपने सवाल उठाया। जिब्रील वापस आए, कह या रसूल अल्लाह अल्लाह फरमा रहे हैं आपके बाद आप उम्मत को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। कब बस अल आन करत आईनी, अब मेरी आंखें ठंडी हैं, अल्लाहुम्म रफीक अल आला, अल्लाह मुझे अपने पास बुला ले। और फिर आपने दो बातें फरमाई, दोनों तोड़ के रख दी। आपने कहा अस्सलाम, मेरी उम्मत नमाज ना छोड़ना। बताओ कितने लोग कराची में नमाजी हैं? अजान पे कितने मस्जिद में जाते हैं? वमा मलकत ऐमानुकुम, मेरी उम्मत के गरीबों पे रहम करना, जुल्म न करना। आज जालिम फुंकार रहा है काले नाक की तरह और मजलूम सिसक रहा है, मजलूम सिसक रहा है। एक दिन तो आएगा, वो कब आएगा? इदा वकातिल वाकया ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا آئگا آئگا إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها ودن آئگا آئگا إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت اللہ کی قسم وہ آئے گا وہ آئے گا إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت یہ دن ہے یہ آئے گا کھرا کھوٹا الگ ہوگا یہاں تو یزید تخت پر ہے اور حسین کا سر نیزے پر ہے اور یہاں یہاں ابن زیاد غرہ رہا ہے اور میرے نبی کی بیٹی زینب پھٹی چادر کے ساتھ آنسوں کی لڑیوں کے ساتھ گھسیٹی جا رہی ہے خبیب سولی پہ لٹک رہا ہے اور قریش مکہ نیزوں سے چھید رہے ہیں جبریل آئے یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں آپ کی امت کو راضی کروں گا الان قرت عینی اپنا کام پورا کرو ملک الموت اور اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا اور ایک غریبوں پہ رحم کرنا رحم کرنا رحم کرنا میرے بھائیو اللہ نے طاقت دی ہے
झुक जाओ झुक जाओ झुक जाओ। अगर मेरी आवाज उन बच्चों तक जा रही है जिन्होंने हथियार उठाए हुए हैं, और तुम मेरी छोटे हो तो मेरी औलाद हो, मैं तुम्हें बाप बनकर, तुम्हारे हमदर्द बनकर, तुम्हारे आगे झोली फैला के कहता हूं, ऐसे ना मरो कि अल्लाह के नबी के सामने खड़े ना हो सको। ये जहन्नम से भी बड़ी सजा है कि अल्लाह का नबी कहे से मेरी नजरों से दूर कर दिया जाए। ये अल्लाह की कसम जहन्नम से बड़ी सजा है। ऐसे ना मरो कि हथकड़ियां लग चुकी हूं, ऐसे ना मरो कि बेड़ियां पड़ चुकी हूं। आ जाओ आ जाओ, आज हम सब मिलकर तौबा करते हैं। कोई चोरी करने वाला है, कोई डाका डालने वाला है, कोई अगवा करने वाला है, कोई कत्ल करने वाला है, कोई जिना वाला है, कोई शराब वाला है, कोई सूद वाला है, कोई नाचने वाली है, कोई बेपर्द है, कोई माँ बाप का नाम फरमान है। आज जुमा है, जुमा गुजर गया है, पहला अशरा खत्म, दूसरा अशरा शुरू हो गया। अल्लाह की रहमतों के दर खुले हुए, जन्नत के दरवाजे खुल चुके हैं, जहन्नम के बंद हो चुके हैं, शैतान कैद हो चुका है। अल्लाह का अर्श पहले आसमान पर है और अल्लाह रोजाना कह रहा है कोई तौबा वाला है तो आ जाए, कोई तौबा वाला है तो आ जाए। एक आदमी ने 99 कत्ल किए बनी इसराइल में, फिर एक इबादत गुजार से पूछा 99 कत्ल हो चुके हैं तौबा होगी का नहीं होगी, उन्होंने कहा उसे भी कत्ल कर दिया 100। फिर एक आलिम से पूछा 100 कत्ल किए हैं तौबा होगी का, बेटा क्यों नहीं होगी, लेकिन एक शर्त है तौबा पक्की हो, ये शहर गंदा है ये छोड़ दे, वो शहर नेक लोगों का है वहां जाके आबाद हो जा माफ। कहने के मुझे माफी मिल जाए मैं हर चीज छोड़ दूंगा, अपना बोरिया बिस्तर उठाया और चल पड़ा। रास्ते में मौत आई, जब मौत ने झटका दिया तो उसने छलांग लगाई आगे की तरफ, तो वो यूं गिरा यूं, उसके हाथ यूं और पांव यूं यूं गिरा। तो अल्लाह ताला ने ये किस्सा हम तक पहुंचाने के लिए दोनों फरिश्तों को छुट्टी दे दी। जन्नत का फरिश्ता भी आ गया, दोजख का भी आ गया। दोजख का फरिश्ता कहने लगा हमारा मुजरिम हम ले जाएंगे, जन्नत का फरिश्ता हमारा मेहमान हम ले जाएंगे, जहन्नम का फरिश्ता तौबा नहीं की हमारा मुजरिम हम ले जाएंगे। जन्नत का फरिश्ता हमारा मेहमान तौबा कर चुका है घर से निकल पड़ा है हम ले जाएंगे, जहन्नम का फरिश्ता अभी उस बस्ती में पहुंचा नहीं है हमारा मुजरिम है, जन्नत का फरिश्ता पहुंचना जरूरी नहीं है नियत जरूरी है। तो अल्लाह ने तीसरा फरिश्ता भेजा, जाओ भाई इनमें फैसला करो। क्या फैसला करो, ये उसकी मैयत पड़ी हुई है, ये नेक लोगों की बस्ती है, ये इसकी अपनी बस्ती है, फासला नापो। अगर अपने घर के करीब है तो जहन्नम वाले ले जाओ, अगर नेक लोगों के घर बस्ती के करीब है जन्नत वाले ले जाओ। जैसे ये माइक इस साइड के करीब है, इस साइड से दूर है, ये यहां गिरा पड़ा पानी, ये यहां गिरा पड़ा था, घर के करीब था और नेक लोगों की बस्ती से दूर था। वाह वाह। जब नापने लगे तो अल्लाह ने इधर की जमीन को कहा सुकड़ जा और घर की तरफ की जमीन को कहा फैल जा। जब पैमाइश हुई तो अपने गांव से दूर और नेक लोगों के गांव के करीब हो गया, तो अल्लाह ने फरमाया चलो हमारा मेहमान है जन्नत। तौबा से ना घबराओ, मेरा रब कहता है पूरी धरती गुनाहों से भर दे और आसमान तक गुनाहों को ले जा, एक दफा कह दे या अल्लाह मेरी तौबा तो सारे माफ कर दूंगा। तो भाइयों हाथ जोड़ता हूं, आओ हम तौबा करें। नियत करते हो हुकूमतों से आस, आस भी हटा दो, गिला हुकूमतों का गिला भी ना करो, उससे क्या फायदा होगा। उन पे उम्मीद न लगाओ कि वो इस काबिल ही नहीं, हां उस पे आस लगाओ जो शाहरख से ज्यादा करीब है, उसको वसीला बनाओ जिसका वसीला रब मोड़ता नहीं। कलमे का जुज बनाया हुआ है, मेराज पे जब आप गए तो आपने पूछा या अल्लाह इब्राहिम आपके खलील, मूसा आपके कलीम, दाऊद के लिए लोहा नरम, सुलेमान के लिए हवा ताबे और ईसा के लिए मुर्दा जिंदा, तो मेरे लिए क्या है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया अवलैसा कद आतैतुका अफ़ज़ल मिन ज़ालिका कुल्ले, ए मेरे हबीब
वाह तेरे लिए सबसे आला सबसे आला सबसे आला क्या या ला क्या का वो ये है कि अल्लाह दुकर तो इल्ला दुकर तमी क्यामत तक तेरा मेरा नाम इकट्ठा रहेगा जुदा नहीं हो सकता। जैसे तेरे रब का नाम बाकी है तेरे नबी का नाम भी बाकी रहेगा तेरी नस्ल का नाम भी बाकी रहेगा तेरा हसब नसब भी बाकी रहेगा। किसी का नसब मेरे भाई ने बड़े मेहनत करके अंग्रेजों के दौर की कापियां हमारी जो जमीनों की थी निकलवाई तो 16 पुश्तें निकली 14 पुश्तें निकली आगे कोई शायद हो सकता है आगे हिंदू हो आगे कोई नहीं निकली। वो मैंने लटकाया और उनको याद कर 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 अल्लाह की कसम मैं 16 नाम याद नहीं कर सका अपने प्यो दादे के 16 नाम याद नहीं कर सका। लेकिन मेरे रब ने अपने हबीब की हर अदा को बाकी रखना है जिंदा रखना है किताबों में भी सीने में भी जिंदगी में भी। मेरे नबी का नसब मुझे बड़ा याद है बल्कि मैंने ये सुनाना क्यों शुरू किया। हमारे सिंध पंजाब में मरासी होते हैं जिम्मेदारों के जो आकर झूठी तारीफें करते हैं झूठी तारीफ इधर साई साई करते हैं उधर सरदार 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 साहब इधर साई साहब और सारी झूठी तारीफें करके फिर वो पैसे लेके जाते हैं और अपना गंदम लेके जाते हैं। अभी गंदम हुई तो मजदूरों को गंदम मिली नहीं थे कि मरासी पहले आ गया जी साढ़ा हिस्सा पहले और कोई काम नहीं सिवाय झूठी तारीफें। तो मैंने अपने नबी का नसब याद किया और मैं रोजे पे हाजिर हुआ मैंने कहा या रसूल अल्लाह हमारे मरासी हमारी हमारे माँ बाप की हमारे दादे परदादे की झूठी तारीफें करते हैं और हमसे सब कुछ लेकर जाते हैं जो हमारी हैसियत है। आप सच्चे आपकी नस्ल सच्ची आपकी जद सच्ची आपका शजरा सबसे आला आपकी जात अल्लाह के बाद सबसे आला आपके और हमारे दरमियान आखिरत का पर्दा है वरना अल्लाह ने आपको जिंदगी दी है। मैं आपको आज आपका नसब सुनाता हूं आपका मिरासी बनकर और आपके घर का साइल बनकर मैं आज आपका नट बन के हमारे यहां चंद अल्फाज इस्तेमाल होते हैं डूम मिरासी भंड नट पेरना मीर आलम झत्ता ये 7 लफ्ज इस्तेमाल होते हैं मिरासियों के लिए। मैं सारे लफ्ज इकट्ठे करें आपका झत्ता आपका डूम आपका मिरासी आपका नट आपका मीर आलम आपका आपकी तारीफ करने आपके प्यो दादे की तारीफ करने आपके दर पर हाल आपका पेरना ये हमारे यहां 7 नाम होते हैं। मैंने कहा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुवई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन मुआद बिन अदनान बिन अवद बिन हमैसा बिन सलामान बिन औस बिन बौज बिन कमवाल बिन उबई बिन अवाम बिन नाशिद बिन हिजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिख बिन जाहिम बिन नाहिश बिन माखी बिन आयफी बिन अबकर बिन उबैद बिन दुआ बिन हमदान बिन संबर बिन यथरबी बिन यहजन बिन यलहन बिन इरावा बिन ऐदी बिन जीशान बिन ईसर बिन अकनाद बिन ईहाम बिन मुकसर बिन नाहिद बिन जारे बिन समी बिन मजी बिन इवद बिन इराम बिन कीदार बिन इस्माइल बिन इब्राहिम बिन आदर बिन नाहूर बिन सरूज बिन रऊ बिन फाइज बिन आबिर बिन अरफक्शाद बिन साम बिन नूह बिन लामिक बिन मतुशाल बिन इदरीस बिन यरद बिन मलहलईल बिन कीनान बिन आनूश बिन शीस और बिन आदम अलैहिस्सलाम। अगर बनी हाशिम दी खैर यूं तो कर नहीं सका कि शुरते खड़े होते हैं तो मैंने दिल ही दिल मगर बनी हाशिम दे देरे सलामत हसन हुसैन दे देरे सलामत अली जाफर दे देरे सलामत कासिम अब्दुल्ला दे देरे सलामत मैंने पूरा मरासी और मैं इतना रोया कि मेरा रुआ रुआ आंख बन गया और आंसू। ये सुबह की बात मैं असर पढ़ के निकला नौजवान मेरे पास आया आप तारिक जमील साहब हैं जी कैसे पहचाना तुमने कहां के हो कहा मैं साउथ अफ्रीका का हूं आपके साथ मजमा था मैंने पूछा ये कौन जा रहा है उनका ये पाकिस्तान के तारिक जमील साहब है कहा जी मैं आज असर की नमाज पढ़ने पहले आ गया तो आके बैठा मुझे बैठे बैठे नींद आ गई मैंने ख्वाब में अल्लाह के नबी की ज़ियारत की आपने फरमाया तारिक जमील को मेरा सलाम पहुंचा दो मैंने कहा मेरा सलाम पहुंच गया असी मेरा सी पक्के हो गए
मुझे इन तकरीरों पर तो कोई उम्मीद नहीं है कि मेरी बख्शिश होगी, चूंकि ये मजमू के सामने बैठना, ये इसके बाद कोई ये दावा नहीं कर सकता कि मैं अल्लाह के लिए बात कर रहा हूं। अल्लाह की कसम, मैं आपके बारे में कसम खाता हूं कि आप सब अल्लाह की रजा के लिए आए बैठे हो, लेकिन जो ये यहां बैठा हुआ है ये कसम नहीं खा सकता कि मैं अल्लाह के लिए कह रहा, मुझे नहीं पता मैं किसके लिए कह रहा हूं। मैं मुंह से कहता हूं मैं अल्लाह के लिए कह रहा हूं, लेकिन ये मौत पे पता चलेगा कि इसका मकसद वाहवा की तलब थी या अल्लाह उसके रसूल की तलब थी। लेकिन आप पर मुझे 100% यकीन है कि आप सब अल्लाह के लिए आए बैठे हो, तो आपकी तुफैल शायद अल्लाह मेरी रिया को भी इखलास में तब्दील कर दे। तो मेरे ये तसव्वुर मेरे दिल में, मैं हर बयान में अपने नबी का शजरा बयान करता हूं। क्या वैसे भी हम लोग अपने नबी से ना आशना हैं, हमें पता नहीं हमारा नबी था कौन, हमारा नबी कैसा था, उनकी जिंदगी कैसी थी, उनके घर का कैसा था निजाम, बाहर का कैसा, हम जानते नहीं। हम सीखो सीखो अपने हबीब की मुआशरत सीखो, तिजारत सीखो। आप ताकत में आए तो आपने क्या किया, आप ताजर बन के आए तो आपने क्या किया, आप खामिन बने तो आपने क्या किया, आप बाप बने तो आपने क्या किया, आप जंग में आए तो आपने क्या किया, आपने हथियार उठाए तो आपने क्या किया, आपने सुलह की तो आपने क्या किया, आप मुसल्ले पर आए तो आपने क्या किया, आपकी रात आई तो आपने क्या किया। सीखो सीखो, यही तबलीग का पैगाम है कि तबलीग में निकलकर अल्लाह उसके रसूल की मुबारक और प्यारी जिंदगी मरने से पहले पहले सीखो। लेकिन आज की रात में एक हां मेरे साथ करो, आज तौबा करो, आज तौबा करो। करते हो? करते हो? शैतान तो कोई नहीं है, बंद है, कैद है, और ये अकील का घर फरिश्तों से ऐसा भरा हुआ है कि पहले आसमान तक फरिश्तों की कतारें खड़ी हुई हैं, और जन्नत के दरवाजे खुले हैं, जन्नत की हूरें दरवाजों पर हैं, मेरे रब का अर्श पहले आसमान पर है, और ऐलान हो रहा है कोई तौबा करने वाला है तो आ जाओ, गुनाहों से ना डरो, सिर्फ एक दफा कह दो या अल्लाह माफ कर तो सारे माफ करूंगा। करते हो तौबा? करते हो? कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। अब अगर तुमने दिल से कही है और अंदर मसूरात हैं, उन्होंने दिल से कहा है, तो तुम्हें मुबारक हो, तुम सब ऐसे हो जैसे आज मां के पेट से जन्म लिया है, तुम्हारे सब गुनाह माफ हो गए, अल्लाह खुश हो गया, फरिश्ते खुश हो गए, जन्नत सज धज गई, जन्नत की हूरें तुम्हें देख देख के खुश हो रही हैं। मुझे मेरे रब की इज्जत की कसम, मैं उसकी रहमत के दावे पर कह रहा हूं, आज यहां जितना बड़े से बड़ा गुनाहगार बैठा है, मैं दावा करता हूं अगर उसने दिल से इस शर्त के साथ दिल से तौबा की है तो जा जा, तुझे मुबारक है, तेरी जिंदगी का आज पहला दिन है, तू आज मां के पेट से निकले है, तेरे सब माफ हैं। हाँ, फर्ज छोड़े थे, पता करो उलमा से कैसे करूं, गुनाह माफ हो गया, हक मारे थे, गुनाह माफ हो गया, पता करो उलमा से अदा कैसे करूं। अगर ये तौबा पक्की हो गई तो मुबारक हो। अगर हमारे मुल्क का 50% मुसलमान तौबा कर जाए तो सारे देश की तकदीर बदल जाएगी। तो पक्की तौबा करते हो? और एक और खुशखबरी, अगर ये तौबा टूट भी जाए तो डरने की बात नहीं है, डरने की बात नहीं है, दोबारा कर लेना, दोबारा कर लेना, दोबारा कर लेना, पूरा रमजान पड़ा है, पूरी जिंदगी पड़ी है। पर एक आखिरी बात कहता हूं, तरावी 20 पढ़ा करो, 8 ना पढ़ा करो। तरावी के हर सजदे पे 1500 नेकी लिखी जाती है, एक महल हर सजदे पे बनता है जिसके 60,000 सोने चांदी के दरवाजे होते हैं, और हर सजदे पर एक दरख्त लगता है जिसके नीचे 100 साल घोड़ा दौड़ता है, और फिर आखिरी रात अल्लाह ताला ऐलान करता है, रात की तरावी और दिन के रोजे के बदले मैंने अपने बंदों को माफ कर दिया। और एक आखिरी बात, सदका फितर है, सदका फितर आमतौर पर गंदम का 100 रुपया अखबारों में मैंने पढ़ा है, वो ठीक है, जायज है, लेकिन मैं आपको अल्लाह के नबी का सदका बताता हूं, बहुत मालदार लोगों की ये जगह है। अल्लाह के नबी सदका देते थे 3 किलो किशमिश, गंदम नहीं, 3 किलो किशमिश या 3 किलो खजूर, 3 किलो किशमिश 600 का हो जाएगा, एक आदमी का सदका फितर 600 हो जाएगा, और गंदम के लिहाज से 100 हो जाएगा, खजूर के लिहाज से कोई 250-300 हो जाएगा। तो सदका फितर देना हो
तो किशमिश के 3 किलो के हिसाब से पैसे देना, गरीबों का भला होगा, गरीबों का भला होगा। किसी से लड़े हुए हो सुलह कर लो, किसी से रूठे हो उसे मना लो, माँ बाप से नाराजगी है पांव पड़ जाओ, बीवी को से नाराज हो पांव पड़ जाओ, बीवी नाराज है खामिंद के पांव पड़ जाए। सबसे ज्यादा खुशी अल्लाह को मियां बीवी की सुलह पर होती है। मियां बीवी लड़े हुए हों और आपस में सुलह कर लें तो इस पर अल्लाह उनके पिछले सारे गुनाह माफ कर देता है। और शैतान को सबसे ज्यादा खुशी इस बात पर होती है कि दो मियां बीवी आपस में लड़ पड़े, कि इससे पूरी नस्ल बर्बाद हो जाती है। अपनी औलाद के लिए हलाल कमाओ, हलाल छोड़ के जाओ, हराम छोड़ के ना मरो कि सारी जिंदगी कांटे चुनते फिरेंगे, सारी जिंदगी कांटे चुनते फिरेंगे। तो नियत करते हो सारे भाई एक दूसरे को माफ करो, और जो हमारे भाई जराइम में गिरफ्तार हैं उनके लिए भी दुआ करो। मेरे नबी के उम्मती हैं, दुआ करो, दुआ करो कि अल्लाह हमारे बच्चों को, अगर वो छोटे हैं, हमारे बड़ों का अगर वो हमारे उम्र हैं, अल्लाह उनके हाथों से जुल्म की बजाय अदल करवाए, अल्लाह उनके हाथों से तबाही की बजाय आबादी उनके हाथों से करवाए, और अल्लाह ताला उनको भी तौबा की तौफीक दे। वो भी हमारे हैं, हमारे हैं, हमारे हैं, हम उनके लिए भी दुआ करेंगे, उनके लिए भी दुआ करेंगे कि अल्लाह उनको जहन्नम की आग से बचा ले। दुरूद शरीफ पढ़ो, اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على محمد كما انت اهله وفل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره انك اهل التقوى واهل المغفره اے وہ ذات جو عہد اور صمد ہے، اے وہ ذات جو لم یلد ولم یولد ہے، اے وہ ذات جو لم یزل لا یزال ہے، اے وہ ذات جو نیند اور اونگ سے پاک ہے، اے وہ رب جو تھکن تھکاوٹ سے پاک ہے، اے وہ رب جس کا کوئی شریک اور ثانی نہیں، اے وہ رب جس کا کوئی کف مثل مثال شبہ شبیہ نہیں، اے وہ رب جو آسمانوں پہ بھی تنہا ہے اور زمینوں پہ بھی اسی کا راج ہے، اے وہ رب جو مشرق اور مغرب اور شمال اور جنوب اور فوق اور تحت کا تنے تنہا مالک ہے، اے وہ رب جو سب کو پیدا کرتا ہے اور پیدا ہونے سے پاک ہے، اے وہ ذات جو سب کو موت دیتا ہے اور خود موت سے پاک ہے، اے وہ مالک ملک، اے وہ مالک ملک جو سب کو کھلاتا ہے اور کھانے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو پلاتا ہے اور پینے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو سلاتا ہے اور سونے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو پہناتا ہے اور پہناوے سے پاک ہے، اے وہ رب جو سب کو جگہ دیتا ہے اور خود زمان اور مکان سے پاک ہے، اے وہ رب جس کے خزانوں کی حد نہیں، جس کے ملک کی حد نہیں، جس کے لشکروں کی حد نہیں، تیرے سامنے تیرے حبیب کی لٹی پٹی امت آئی بیٹھی ہے، مالدار بھی لٹے پٹے، غریب بھی لٹے پٹے، دکھ دردوں کے مارے ہوئے، میرے مولا اے میرے رب آج ہماری سن، تجھے نوح علیہ السلام نے بھی اپنی کہانی سنائی تھی، آج ہم بھی تجھے اپنی کہانی سنات، اے میرے رب، اے میرے رب، اے میرے رب، اے میرے رب، تو وہ واحد ذات ہے جسے ایک دفعہ یا اللہ کہو تو وہ 70 دفعہ لبیک لبیک کی صدا پکارتا ہے، اے میرے رب، اے میرے اللہ، یہ مجمع تراوی پڑھ کے تیری منت کرنے آیا ہے، ہم تھک گئے میرے مولا، ہم تھک گئے میرے مولا، آ جانا میرے آقا، ہماری دھرتی دیکھ کیسے خون و خون ہے میرے اللہ، معصوم بچے کیسے زبور ہیں میرے اللہ، یا اللہ، یا اللہ، بکریاں ذبح کرتے ہوئے بھی ہاتھ کانپتا ہے، ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ذبح ہو کے بوریوں میں دروازوں پہ پڑے ہوتے ہیں، اے میرے رب آج ہم تجھے اپنا دکھ سناتے، تیرے نوح نے بھی دکھ سنائے تھے، اے اللہ میں نے اپنی قوم کو دن رات پکارا، میری کسی نے، اے میرے رب آج ہم تجھے اپنا غم سناتے، ہم نے بے شک اپنے اوپر ظلم کیا، اس خطے کو اپنے گناہوں سے برباد کیا، ہم مر رہے ہیں، ہم پٹ رہے ہیں، ہمارے اپنوں کے ہاتھوں میں خنجر ہیں، ہمیں غیروں سے گلا نہیں ہے، ہمیں اپنوں نے مارا پھر غیروں نے مارا، ہمیں اپنوں نے لوٹا پھر غیروں نے لوٹا، آج غریب کی بیٹی کی عزت نیلام ہے، آج کا طاقتور فرعون ہے، آج کا حاکم فرعون ہے، آج کا مالدار قارون ہے، آج کا طاقتور صفاق ہے،
आज गरीब की बेटी इज्जत बचाती फिरती है, तूने तो देश दिया था कि यहाँ गैरों की बेटियां महफूज होंगी, यहाँ हमारी बेटियों की इज्जतें नीलाम हो गई, तूने तो ये देश दिया था कि गैरों की जान की हिफाजत होगी, यहाँ अपनों के गले कट रहे हैं। ऐ मेरे रब, हमारे कितने मासूम बच्चे रोजाना गले कटवा के तेरी बारगाह में पहुंच के तुझसे कहते ना होंगे, या अल्लाह हमें क्यों मारा गया, बेअये ज़म्बिन कुतल, ये मेरे रब, उन मासूम बच्चे साज खामोश है फरियाद से ममूर है, जैसे छोटा बच्चा रोते रोते हिचकियां लग जाती है और उसे बोला नहीं जाता, वो कहते हैं और उसकी फरियादें उसकी हिचकियों में दम तोड़ देती है, उसकी फरियादें उसकी आहों में दम तोड़ देती है। ए हमारे रब, हमारी फरियादें हमारी आहों और हिचकियों में दम तोड़ रही है, सारी दुनिया का हम मजाक बने हुए हैं कि तुम्हारा रब किधर है, तुमने तो इस्लाम के नाम पे ये देश लिया था, वो इस्लाम किधर है, तुम्हारा रब किधर है, बुलाओ या अल्लाह, हम तुझे बुलाने आए, हम तुझे बुलाने आए, बुलाने आए, तू कह दे मैं आ रहा हूं, कह दे आ रहा हूं, तू कह दे मैं आ रहा हूं, ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, जिसके दरवाजे बंद नहीं होते, या अल्लाह वो अल्लाह, वो अल्लाह जो अपने बंदों के आंसू देखता है तो पूरे आसमानों में हलचल पैदा कर देता है, वो अल्लाह जो अपने बंदों के आंसू देखता है तो अर्श थप कप कपा उठता है, और वो तू खुद कहता है कि मेरे बंदे मैं आ रहा हूं तेरी मदद को, लअंसुरन्नका वलौ बादा हीन, ए हमारे रब, इस कटे पिटे जिस्म पर रहम फरमा, ये खूनो खून है, तेरे नबी के सामने चोर का हाथ कटा था रोने बैठ गया था, देख तो सही तेरे हबीब के बच्चे की उम्मत के बच्चे बच्चियां बूढ़े जवान कैसे ज़बह हो रहे हैं, कैसे बर्बाद हो रहे हैं, मेरे मौला, मेरे मौला, बच्चा माँ से कह के जाता है नमाज पढ़ के आके रोटी खाऊंगा, वापस उसकी खून वाली कमीज आती है, जिस्म भी वापस नहीं आता, टोपी वापस आती है, चंद उंगलियां वापस आती हैं, माँ थाली में खाना सजा के बैठी थी, मेरा बच्चा मैंने तो तुम्हें नमाज पढ़ने भेजा था, तू कहाँ चल, अरे मेरे रब, अरे हमारे रब, ए हमारे रब, ए हमारे रब, रमजान में नहीं सुनी तो कब सुनेगा, कब सुनेगा, कब सुनेगा तू मेरे मौला, कब आएगा तू मेरे आका, आजा, आजा ना, हम आजिज हैं, तू तो आजिज नहीं है, हम बेचारे हैं, तू तो चारा घर है, हम जईफ हैं, तू तो ताकतवर है, हमें ताने खा गए हैं, ए मेरे रब, रेड़ी चलाने वाला मजदूर जो आटा असर के करीब थैले में डाल चुका होता है कि अभी मैं आटा लेके जाके दूंगा अपनी बीवी को, मेरे बच्चों की रोटी पकाएगी, थोड़ी देर के बाद मां सिर्फ चंद बोटियां पड़ी होती हैं और आटा बिखरा हुआ फरियाद कर रहा होता है कि या अल्लाह, इस गरीब की तो किसी से दुश्मनी नहीं थी, ये क्यों मारा गया, ए मेरे रब, ए मेरे, ए मेरे रब, जुल्म तो काफर पर भी हो तो तेरी गैरत जोश में आती है, जब अहले ईमान मजलूम हो चुके हो और कोई पुरसाने हाल ना हो, हम तेरी मिन्नत करते हैं मेरे मौला, तेरे नबी के एक फरमान हमें पहुंचा है, वही कहानी तेरे सामने दोहराता हूं, तेरे नबी का फरमान पहुंचा पढ़ा, एक बुढ़िया का महल था, एक बुढ़िया का झोंपड़ा था बादशाह के महल के सामने, बादशाह को बुरा लगा, मेरा महल अच्छा नहीं लग रहा, उसने कहा इसका अब झोंपड़ा गिरा दिया जाए, बुढ़िया मौजूद नहीं थी, जब वापस आई तो उसका झोंपड़ा मलबे का ढेर था,
उसने लोगों से पूछा मेरा झोंपड़ा किसने गिराया है, लोगों ने कहा बादशाह ने गिराया है। तो उसने मलबे के ढेर पर वो बैठ गई, पर उसने तुझे कहा ए मेरे रब मैं तो मौजूद नहीं थी पर तू तो मौजूद था। आए तू तो मौजूद था, तू तो मौजूद था, मैं नहीं थी तू तो था, मैं नहीं थी तू तो था। वो यही कहती गई यहां तक कि तूने बादशाह को महल समेत जमीन में धंसा दिया। अब उस अम्मा को मैं कहां से ढूंढ के लाऊं जो तेरे सामने पेश करूं। मैं तुझे तेरे हबीब का वसीला पेश करता हूं, हमारी झोली खाली है, मैं तेरे सामने तेरे हबीब के साथियों का वसीला पेश करता हूं, उनकी कुर्बानियों का वसीला पेश करता हूं, तेरे नेक बंदों की कुर्बानियों का वसीला पेश। हम तो खाली हाथ हैं मेरे मौला, एक ही तो दरबार है जहां पैसे के बगैर भी सौदा मिल जाता है, या अल्लाह एक ही तो दरबार जहां पैसे के बगैर भी सौदा मिल जाता है। ए हमारे रब हमारे देश पे करम फरमा, हमारे देश पे करम फरमा। तेरा कुरान पढ़ा गया है, बहुत से लोगों ने पढ़ा है, हमारे ऊपर करम फरमा दे, इस देश को अमन का खित्ता बना दे, मोहब्बत का गहवारा बना दे। ए हमारे रब हमारे जिन बच्चों के हाथों में हथियार आ गए वो हमारे बच्चे हैं, हमारे नबी के उम्मती हैं, उनके दिलों को नरम कर दे, उनके हाथों में कुरान पकड़ा दे, उन्हें अपने और अपने हबीब की मोहब्बत दे दे, उन्हें इन जुराइम से तौबा की तौफीक दे दे, बेटियों की इज्जतों को मेरे मौला महफूज कर दे, महफूज कर दे, महफूज कर दे। ऐ मेरे रब पूरे चारों सूबों में मोहब्बत और अमन की फिजा कायम फरमा दे। या अल्लाह नफरत की आग को ठंडा फरमा दे। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह जो ईमान पे चले गए उनका उनके उनके दर्जात बुलंद फरमा, और जब हमारे जाने का वक्त है तो ईमान पे खात्मा नसीब फरमा। और ऐ हमारे रब जब हशर का दिन होगा और तपता सूरज दहकता सूरज और तपती जमीन होगी, तेरी जहन्नम और जन्नत दोनों आएंगी, तो तू ऐलान करेगा वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिम, ए मुजरिम आज अलग हो जाओ। ए मेरे रब ए मेरे रब ए मेरे रब अगर तूने अदल किया फिर तो हमसे बड़ा मुजरिम है ही कोई नहीं, और अगर तूने रहम किया तो फिर हम भी आस लगाए बैठे हैं। या अल्लाह हमें अदल के तराजू में न तोलना, हमें रहम के तराजू में तोलना, हमें अपने नेक बंदों के पीछे जगह दे देना, पर हमें धूप में ना खड़ा करना, हमें हथकड़ियां बेड़ियां ना लगाना, हमें जहन्नम के कुर्ते ना पहनाना, हमें जहन्नम के सांप बिच्छुओं से बचा, आग खोलते पानी से बचा, हौज कौसर का पानी अपने हबीब के हाथों से पिला, जन्नतुल फिरदौस में अपने हबीब का पड़ोस अता फरमा। इस मजमे ने हाथ उठाए हैं इन्हें कबूल फरमा। ये साहेब खाना तेरी मोहब्बत में ये करता है, तरावियां पढ़वाता है, कुरान खत्म करवाता है, तेरी बात करवाता है, इसे इसकी नस्लों को आबाद फरमा, शादाब फरमा, निहाल फरमा। ये जितना मजमे इसमें जो कोई परेशान हाल है उसकी परेशानी को दूर फरमा। और ऐ हमारे रब हमसे राजी हो जा, हो जा, हो जा। एक दफा कह दे मैं हो गया हूं, एक दफा कह दे मैं हो गया हूं, एक दफा तो कह दे मैं हो गया हूं। आसमानों पर ऐलान कर दे कि इन उठे हुए हाथों को मैंने कबूल कर लिया है। आसमान के फासले सुकेड़ समेट दे और हमें मोहब्बत की निगाह दे दे, हमें मोहब्बत की निगाह दे दे, हमें शफकत की निगाह दे दे, हमारे साथ मदद का मामला फरमा, हमारी मदद का ऐलान कर दे। फरिश्तों को कह दे के उतर जाओ इस देश की हिफाजत के लिए, कह दे मेरे मौला, कह दे मेरे मौला, कह दे मेरे आका, कह दे या अल्लाह, कह दे, कह दे, कह दे या अल्लाह, कह दे या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह, एक दफा कह देना, कह देना, एक दफा तो कह ना मेरे अल्लाह, कह देना या अल्लाह, कह देना। तुझे पसंद है मिन्नतें करवाना, हम कर रहे हैं मिन्नतें,
तुझे पसंद है गिड़गिड़ाना, हम रो रहे हैं तेरे सामने, या अल्लाह हम बच्चा मार खा के अब्बा को बताए तो बूढ़ा बाप भी गुस्से में गली में आ जाता है, हम तेरे हबीब की उम्मत पिट पिट के मेरे मौला जख्मों से चूर होकर तेरे कदमों में आ पड़े। ओ हमारे अल्लाह, ओ हमारे अल्लाह, ओ हमारे अल्लाह। वसल्लल्लाहु तआला अला नबी अल करीम, आमीन बिरहमतिक।